नमस्कार दोस्तों, जानिए कैसे में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपके लिए स्वास्थ्य संबंधित जानकारियाँ लेकर आते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होगी। दोस्तों, सब्सक्रिप्शन बटन के पास एक नोटिफिकेशन बेल होगी, उसे क्लिक करके पा सकते हैं आप हमारे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन। आपके लिए जो महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ वो है गले की खांसी तुरंत ही ठीक कर देंगे ये नुस्खे। जी हाँ दोस्तों, खराब मौसम के चलते लोगों को कई तरह की बीमारियां अपने चपेट में ले लेती हैं। खास तौर से खांसी, जुकाम और बुखार ने ज़्यादातर लोगों को परेशान किया हुआ है। कई लोग इन छोटी छोटी बीमारियों पर ध्यान न देते हुए किसी भी केमिस्ट के पास जाकर दवाइयाँ ले लेते हैं, तो कई बिना दवाई लिए घर पर देसी इलाज इन समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं। छाती के अंदर कफ जमने से गला सूख जाता है। इसके परेशानी से छुटकारा पाने के लिए भले हम कितनी ही दवाइयाँ क्यों न प्रयोग करें, परंतु इनका असर काफ़ी लंबे समय के बाद देखने को मिलता है। तो आइए जानते हैं इसके घरेलू उपाय। पहला, हल्दी में पाए जाने वाले प्राकृतिक गुणों से शरीर की कई तरह की समस्याओं का निदान किया जाता है। हर तरह के रोगों को दूर करने का सबसे अच्छा उपाय है हल्दी का सेवन। काली मिर्च को शहद के साथ मिलाकर खाने से सर्दी खांसी से छुटकारा मिलता है। इसे चाय में डालकर पीने से गले को राहत मिलती है। इसके साथ ही इसके यदि घी के साथ मिलाकर खाया जाए तो इससे गले की खराश तो दूर होती है, साथ में पुराने से पुरानी खांसी भी खत्म हो जाती है। ऐसी औषधि है जो सूखी और गीली दोनों तरह की खांसी के लिए कारगर उपाय है। कच्चे अदरक खाए या फिर उसके छोटे छोटे टुकड़े एक कप उबलते पानी में डालकर चाय बनाए। नमक मिले गर्म पानी में थोड़ी सी मात्रा में नमक को मिलाकर इसका गरारा अगर किया जाए तो इससे गले के दर्द को काफ़ी आराम मिलता है। लहसुन का सेवन करने से सर्दी खांसी से छुटकारा मिलता है। इससे गले की खांसी तुरंत ही ठीक हो जाती है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना न भूलें व शेयर ज़रूर करें। किसी भी मदद अथवा सुझाव के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।